चिड़िया का आपके घर में आना शुभ या अशुभ, ये ऐसा संकेत देता है चिड़िया बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है। वो बहुत ही ज़्यादा चूँ चूँ करती है और बहुत ही ज़्यादा अच्छे तरीके से उड़ती है। वो खाना भी दाना पानी खाती है और वो उससे अपना जीवन बहुत अच्छे से निकालती है। पर अगर ये चिड़िया बार बार आपके घर में आ रही है तो ये बहुत ही ज़्यादा शुभ संकेत है। समझे आपके पितृ, आपके पूर्वज आपको देखने बार बार आपके घर आ रहे हैं, इसका संकेत ये होता है। तो इसीलिए चिड़िया का घर आना बहुत ही अच्छा संकेत और शुभ संकेत है। तो जब भी वो आए तो आपके लिए उसके लिए दाना रखें, पानी रखें। इसका आना बहुत ही ज़्यादा शुभ माना जाता है।